Yes, class. So we are revising circle chapter. Let us continue. Question number fourth, we have finished yesterday. Angles in the same segment made by a chord in the circle are equal using that concept. And let us start with question number five. Fifth question. It is given that ABCD are the four points on the boundary of the circle like this. Kya hua Inshani? Page number 185. Bete quiet. ABCD are the four points on the boundary of the circle where AC and BD, they are intersecting at the point E. AC and BD, they are intersecting at the point E such that angle BEC, this angle BEC, this is given to be 130 degree. Angle BEC is equal to 130 degree and angle ECD, this is equal to 20 degree. And we need to find angle BAC. Angle BAC we need to find. See, this angle BAC, if we see the chord BC, agar hum is chord BC ki baat kare, this chord BC is dividing the circle again using the same concept into two segments. And angle BAC is same as angle BBC using the concept that angles made by a chord in the same segment are equal. That means if we need to find BAC, it will be, you can say, altogether same to find BDC. That means if you are finding BDC, that is your answer for BAC. We are shifting our target from BAC to BDC. Yes, Thare? Karenge hi, linear pair hi karenge kisi tarah se. So if we are able to crack this BDC, that can be equal to BAC using the concept that angle made by chord in the same segment are equal. So BDC lies in this triangle. Right? Pure triangle mein bhi keh sakte ho, but triangle is always identified from the center vertex. So whether I am saying BDC or I am saying EDC, one of the same thing. So I will, instead of finding BDC, I will find EDC and that will be same as BDC. To find EDC, I need 20 is there, this angle is there, I need this angle, mark it to be angle 1. And to crack this angle 1, 130 will help us. So I'm writing angle 1. Haan, vaise, ye bhi ho sakta hai. Exterior angle property bhi lag sakti hai. जैसे 130 एक्सटीरियर एंगल है इस ट्रायंगल का 1 एक्सटीरियर एंगल इज इक्वल टू सम ऑफ टू ऑपोजिट इंटीरियर एंगल वो सीधा ही ईडी से आ जाएगा वो सेम ही एक ही बात है हाँ फिर हम इसको निकाल के सीधा बने थे हाँ ये भी क्योंकि अगर हम उधर से कोड ले लें एडी तो ये दोनों सेम सेगमेंट ही एंगल बन गए वो कोड बनानी पड़ेगी ये कोड डायरेक्ट है किसी तरह से भी कर सकते हैं हाँ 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 लिसन लिसन एवरी इंडिविजुअल कैन हैव हिज और हर ओन वे ऑफ सॉल्विंग दिस बट दैट शुड बी लॉजिकल राइट सो आई रिस्पेक्ट एवरीवन्स ओपिनियन एंड एवरीवन्स यू कैन से वे ऑफ टेलिंग द आंसर But one of the method you have to do in exam, one question is not to be solved with 10 ways because the whole paper is to be solved, right? एक question के मुझे 10 method आते हैं, मैं 10 के 10 करते रहूं कि मेरे को अगले question आते नहीं है, time pass तो करूंगी, चलो, पर ऐसा हो ही ना हमारे साथ. So angle 1 and 130, they are forming linear pair, so this way angle 1 is 180 minus 130 coming out to be 50 degree. And this BDC, this is equal to 180 minus 20 minus 50 applying the angle sum property 110. So BDC it comes out to be 110
So is angle BAC. Angles in the same segment are equal. So BAC also comes out to be 110. BAC angles in the same segment. This is the chord. ये ऊपर वाला सेगमेंट कोड के ये नीचे वाला सेगमेंट ये दोनों पॉइंट सेम सेगमेंट में है तो BAC BDC एंगल्स मेड बाय ए कोड इन द सेम सेगमेंट आर इक्वल. चलिए क्वेश्चन नंबर 6. यस JJ सिस्टर्स. मैम इस क्वेश्चन में एंगल BAC 130 डिग्री नहीं है. एंगल कौन सा बोलो 50 एंड 20 70 110 नहीं बनेगा बीडीसी मेरे हिसाब से 110 ही आंसर आएगा. चलिए एनी हाउ ओके मैम. हाँ जी यस क्वेश्चन नंबर 6. Look at your books. Sixth question. ABCD is a cyclic quadrilateral whose diagonals intersect at a point E. We are having a cyclic quadrilateral ABCD whose diagonals are intersecting at the point E. Figure is not there, so we have to make it ourselves. So it is given that angle DBC, this is equal to 70 degree. This angle DBC, this is given to be 70 degree. DBC ki value mere paas 70 degree hai. And further he says angle BAC is equal to 30 degree. This angle BAC, this is given to be 30 degree. Angle DBC is 70 degree and angle BAC is given to be 30 degree. Find angle BCD. पहला हमारे पास find करने वाला angle है this BCD. ये find करना. Now दूसरी condition बाद में देखते हैं. If we want to find this angle BCD, then it is very much clear that this angle BCD lies in the triangle BCD. किसी भी angle को ये देखना हमें कि एक particular angle कौन से triangle में lie करता है. It will lie in the same triangle as per its name. So इस triangle में हमारा BCD angle lie करता है. And if in triangle we want to find one of the angle, then other two should be known to us. बाकी के दो angles हमें पता होने चाहिए. ठीक है. So this is 70 degree and you know if I need this angle, you know if I consider this chord BC, the circle will divide into two segments. One is above BC, another is below BC. And above BC wale segment mein you can see two points A and D. And if we again apply the same concept that angles made by a chord in the same segment are equal, then you can very much easily you can have this angle BAC and BDC are equal. किसी कोड का किसी पॉइंट पे एंगल कैसे देखते हैं. कोड के एक पॉइंट से शुरू हुए जिस एंगल पे जिस पॉइंट पे एंगल देखना है वहां पे गए वापिस आए कोड के दूसरे पॉइंट पे. इसका मतलब इस पॉइंट इस कोड बीसी ने ए पॉइंट पे कौन सा एंगल बनाया 30 डिग्री. हाँ दिस एंगल बीएसी एंड बीडीसी दे आर इक्वल एंगल मेड बाय द कोड इन द सेम सेगमेंट. बीएसी इज 30 एंड सो इज योर बीडीसी. आपके पास बीडीसी की वैल्यू आ गई 30. हाँ नाउ कम टू दिस ट्राइंगल. इस ट्राइंगल में वी नो दिस टू बी 70 डिग्री ड्यू टू आर गिवन एंड दिस वी हैव फाइंड राइट नाउ 30 एंड यू कैन इजिली फाइंड बीसीडी यूजिंग एंगल सम प्रॉपर्टी एंड डेफिनेटली इट विल कम आउट टू बी 80 डिग्री. ठीक है तनवीन. ये 80 डिग्री आ गया हमारे पास यूजिंग एंगल सम प्रॉपर्टी इन ट्राइंगल बीसीडी. Therefore, in triangle BCD, using angle sum property, you will get BCD equal to 80 degree. BCD आपके पास 80 है. अब अगली condition देखिए जरा. Next condition he says, if AB is equal to BC, this AB and BC, these two sides are equal. Always remember when the two sides are equal,
and we are finding the angles, then theorem most probably used is that angle opposite to the equal sides are equal. If this condition is given, that means AB is equal to BC, then you need to find angle ECD. हाँ, ये condition given है हमें AB equal to BC. तो हमने ECD find करना है. Look at the board. This is your angle ECD. This is your angle ECD. ये एंगल आपको फाइंड कर हाफ नहीं पूरा एंगल हमें हमने अभी भी निकाला कितना था 80 लास्ट बेंच बिहेव योरसेल्फ फर्स्ट एंड लास्ट वार्निंग टू यू दिस होल एंगल वी हैव फाइंड आउट ऑलरेडी एंड दिस कम्स आउट टू बी 80 एंड दिस मच इज नीडेड इसका मतलब पूरे 80 में से किसी तरह से ये वाला एंगल निकाल देना तो हमारा रिक्वायर्ड एंगल ईसीडी आ जाएगा नाउ द थिंग इज How much this angle will be? You know, this AB and BC, they are given to be equal. And you just look at this triangle. In this triangle, if the base angle, if the two sides are equal, then accordingly, base angles will also be equal. So, agar main isko angle 1 keh dun, this will be 30 degree. Haanji. Transversal. कौन सी ट्रांसवर्सल बेटे हु टोल्ड यू दैट द लाइंस व्हिच आर मेड इनसाइड आर पैरेलल अपनी मर्जी से पैरेलल अच्छा ये आ गया 1 इक्वल टू 30 डिग्री आ गया नाउ ये पूरा एंगल कितना था 80 सो वी विल फाइंड आर ईसीडी इट इज इक्वल टू दिस ईसीडी ये वाला एंगल दिस इज टोटल एंगल 80 माइनस एंगल 1 व्हिच वी हैव फाइंड राइट नाउ टू बी 30 सो ईसीडी कम आउट टू बी 50 डिग्री कौन सा ये वाला पार्ट ये दोनों साइड्स इक्वल ये एंगल 30 तो ये भी 30 हो गया ठीक है हमें फाइंड करना है इतना हिस्सा इतने हिस्से के लिए हम इस पूरे एंगल में से जो कि हमने पिछले पार्ट में फाइंड किया था बीसीडी 80 इसमें से ये वाला एंगल 1 माइनस कर देंगे और एंगल 1 कितना आया हमारे पास बेस एंगल्स इक्वल अगर दो साइड्स इक्वल ये साइड्स इक्वल बेस एंगल्स इक्वल तो दिस इज 30 माइनस हुआ You're getting it to be 50. I'm telling you, these kind of questions in which angles are to be find out using this way or that way, this theorem or that theorem, can be from anywhere. Extra questions. Ho sakte hain. Chaliye. Next. Aur geometry jo hai, that you do from the book only, these theorems and proofs. Okay. Question number 7. Diagonals of a cyclic quadrilateral. We are given a cyclic quadrilateral. Quadrilateral is cyclic if it's all the vertices touches a circle. We are given diagonals of cyclic quadrilaterals are diameter of the circle through which its vertices are passing. जिस सर्कल जो सर्कल का ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल हमने बनाया है उस इसके डायगनल्स उस सर्कल के क्या हैं डायमीटर्स साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल इज दैट क्वाड्रिलेटरल हुज वर्टिसेस दे टचेस द सर्कल हाँ ऑल द वर्टिसेस ठीक है सारी वर्टिसेस सर्कल को जो एसी एंड बीडी हमारे साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के डायगनल्स हैं इट इज गिवन दे आर द डायामीटर्स ऑफ द सर्कल मेरी जो मासी है वो किसी उसकी चाची है लाइक दैट किसी की वैसे मैंने एग्जांपल दे दिया जैसे ही ऐसे ही हाँ ऐसे ही जो इसके सर्कल साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के डायगनल हैं वो सर्कल के क्या हैं डायमीटर ठीक है ना जैसे आप अपने चाची के बच्चे को बोलो कि मेरे मम्मा तेरे ताई जी हैं वैसे नहीं आ तो आपके ही हैं आपके ही रहेंगे लिसन तो जो बोला देखो ये होता है एक मतलब मदरली रिलेशन की एक बच्चे के
मुझसे इंस्टेंटली ये निकलता है कि मेरी मम्मा मेरी है. गुड. चलो सो अगर हम सर्कल की बात करते हैं तो जो क्वाड्रिलेटरल के डायमीटर हैं वो सर्कल्स के क्या हैं गुशान सिंह? वो क्वाड्रिलेटरल के डायमीटर्स हो गए. चलो भी चलो लड़ना नहीं है, लड़ना नहीं है. हाँ जी कोर्ट सीन नहीं बनाना यहाँ पे. वहां पे पेपर में ये क्वेश्चन नहीं आना उसकी चाची उसकी नानी उसकी क्या लगती है. नो राइट यस मेंटल एबिलिटी जो है वो नहीं टेस्ट हो रही आपकी. क्वाड्रिलेटरल के डायगोनल्स सर्कल के डायमीटर्स ये कंडीशन है जिसको हमने जो है यूटिलाइज करते हुए प्रूव ये करना है कि इट इज अ रेक्टेंगल. We know that if we need to prove a quadrilateral to be a rectangle, it is sufficient to prove each of its angle to be 90 degree. हर एक एंगल को 90 डिग्री अगर हम प्रूव कर दें, एक को हो गया कर दिया तो ऑटोमेटिकली सारे हो गए. लिसन कम से कम दो को करना पड़ेगा यहाँ पे. लिसन यहाँ पे इसलिए सबको करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे हमारे पास कोई लीनियर पेयर कोई क्वाड्रिलेटरल की प्रॉपर्टी ऑलरेडी नहीं है. वो होता है अगर रेक्टेंगल हो. अगर रेक्टेंगल हो तो एक को प्रूव कर दो, सॉरी अगर पैरेललोग्राम हो तो एक को प्रूव कर दो तो रेक्टेंगल हो जाता है. चलो हम इसको पहले हम हाँ पहले पैरेललोग्राम प्रूव करेंगे फिर एक एंगल 90 फिर रेक्टेंगल. पैरेललोग्राम प्रूव कर दो क्योंकि पैरेललोग्राम इज द बेस ऑफ ऑल टाइप्स ऑफ क्वाड्रिलेटरल्स. आप जैसे जैसे पैरेललोग्राम में कुछ कुछ ऐड करते जाते हो वो रोम्बस बन जाता है तो कभी रोम्बस से काइट बन जाता है कभी काइट से स्क्वायर बन जाता है कभी कुछ बन जाता है रेक्टेंगल बन जाता है. बेसिकली इट नीड्स टू बी ए पैरेललोग्राम. व्हेन यू टॉक अबाउट स्क्वायर इट इज अ पैरेललोग्राम. व्हेन यू टॉक अबाउट यू कैन से रेक्टेंगल इट इज अ पैरेललोग्राम. व्हेन यू टॉक अबाउट अ रोम्बस हाँ दे आर द टाइप्स ऑफ पैरेललोग्राम. सो बेटर फर्स्टली ईशानी आप धैर्य की बात सुन लो पहले. कोई इंपॉर्टेंट बात हो सकती है. सो हम बात कर रहे थे कि हम इसको पहले पैरेललोग्राम प्रूव करेंगे. इट इज सफिशियंट टू प्रूव दैट इट्स डायगोनल्स बाइसेक्ट ईच अदर. हमने नो डाउट किसी प्रॉपर्टी का प्रूफ नहीं किया बट पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टीज वी हैव डन इन स्टार्टिंग that quadrilateral if diagonals of a quadrilateral bisect each other then it's going to be a parallelogram. bisect to karenge hi karenge. diameter ac diameter bd ao radius oc radius ao is equal to oc bd diameter ob radius ob radius od radius ob equal to od. So it means diagonals of quadrilateral ABCD, they are bisecting. This leads to the result that ABCD is going to be a parallelogram. इसको parallelogram prove करना तो एक बहुत ही साधारण सी बात थी हमने कर दी. ठीक है. जैसे कहते हैं ना don't underestimate the power of common man. उसी तरह से don't underestimate this common property. Of this quadrilateral that its diagonals are bisecting. If its diagonals are bisecting, it will become the basic quadrilateral which is the base of each and every type of quadrilateral and that is parallelogram. क्यों congruent करना हमें? हमने सीधा ही लिखा बता दिया कि ये क्या बना parallelogram. अब हमने एक proof किया था कि अगर एक parallelogram का at least one angle 90 degree हो जाए, it is going to be a rectangle. अर्पिता जिस दिन आप स्कूल आए ना मैंने आपसे पहले हॉलीडेज होम आप मेरे को हॉलीडेज होमवर्क नहीं भेज रहे हो. कॉपी आपकी एक चैप्टर की आई है और हॉलीडेज होमवर्क अभी तक नहीं आया. चलिए यस. और मैं बताऊं 10 मिनट का हॉलीडेज होमवर्क का काम है अगर बंदा बैठे तो 10 मिनट नहीं आपसे निकल रहे और आप क्या इंटरनल असेसमेंट लोगे. यस अब हमने मैंने अपनी छोड़ दिया सोचना कि टाइम कोई पूछ रहा है. मैं इन सब चीजों से अब ऊपर उठ चुकी हूँ. मुझे लगता है ठीक है हर किसी की अपनी लाइफ है. मैं जितना समझा सकती थी इनको मैंने समझा दिया हुआ है. ठीक है चलो. आई वॉन्ट माई स्टूडेंट शुड हैव सम प्रिंसिपल एंड आइडल्स इन लाइफ अकॉर्डिंग टू विच दे शुड मूव ऑन एंड दे शुड गो अहेड इन लाइफ. बट इफ यू डोंट वॉन्ट टू इनकलकेट दोज प्रैक्टिस इन योर लाइफ वट आई कैन डू नथिंग.
राइट। सो यू सी, तो हमने इसको पैरेललोग्राम प्रूव कर दिया, एक एंगल 90 डिग्री हम बता देंगे बड़ी आसानी से। यू सी दिस इज द डायमीटर, दिस इज द सेमी सर्कल, एंड एंगल इन द सेमी सर्कल इज राइट एंगल। एक मिनट लगा ड्यू टू द रिजल्ट, ड्यू टू द थ्योरम दैट वी जस्ट डिड इट विदाउट एनी प्रूफ, दैट एंगल इन द सेमी सर्कल इज ऑलवेज 90 डिग्री। So taking AC as diameter, you can say that angle ADC is 90 degree. ABCD is a parallelogram with at least one angle 90 degree, then it's going to be parallelogram. कुछ similar rectangle, कुछ similarly करने की ज़रूरत नहीं है। आगे एक angle 90, तो ये बन गया rectangle. हाँ, बस खत्म हो गया proof. ये verbi है, तो इसको क्या लिखूँ मैं, पूरी theory है। आप बोल दो थ्योरी को एक बार जो मैंने बोली है। धैर्य, यू स्पीक, हाउ वी हैव प्रूव्ड दैट इट इज अ रेक्टेंगल? टू स्टेप्स, फर्स्ट स्टेप वी नीड टू प्रूव इट टू बी अ पैरेललोग्राम, फॉर दैट डायमीटर ऑफ द सर्कल आर द कोऑर्डिनेट्स। नहीं, हाउ वी प्रूव दैट इट इज अ पैरेललोग्राम एबीसीडी, प्लीज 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 प्लीज। हाँ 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 बिल्कुल, हाँ ठीक है। सो रिजल्ट फॉलोस, वेरी गुड। चलिए लेट अस स्टार्ट विद द नेक्स्ट लिटिल चेंज आई हैव सीन इन धैर्य बिहेवियर एंड आई होप दैट ही विल कीप इट अप एंड प्रूव हिमसेल्फ टू बी द बेस्ट स्टूडेंट ऑफ ईयर 2021-22 सेशन। चलिए क्वेश्चन नंबर 8। यस, I never have any complaint with him. बस just एक regret सा रहता था कि पता नहीं क्यों अपने आप को down करता जा रहा है। And Dushar, same with you. You know, you don't have control on your tongue. And that is very important. Question number 7. If diagonals of a cyclic quadrilateral, if non-parallel sides of a trapezium are equal, non-parallel sides of a trapezium are equal, then that trapezium is? Isosceles trapezium. Question can be like, prove that isosceles trapezium is cyclic. Statement को change कर सकते हैं teachers, क्योंकि उनको पता है कि statement को change करने से बच्चे confused होंगे, और बच्चों को confused करना teachers का motive होता है, काम नहीं है। चलिए question number 8। जैसे हमारा धर्म है कि हम पूरे लेक्चर में सुनेंगे नहीं, लक्ष्य जी। हाँ चलिए, यस, नॉन पैरेलल साइड्स ऑफ ए ट्रेपीजियम आर इक्वल, वी आर हैविंग अ ट्रेपीजियम। नेचुरली ट्रेपीजियम की डेफिनेशन से ये फॉलो होता है दैट वन पेयर ऑफ साइड इज पैरेलल and another pair of sides is non-parallel, and speciality or characteristic of non-parallel pair of side, it is given like if they are equal. These two things are given to us, that one pair of trapezium is parallel and another pair of trapezium, this is given to be equal. हाँ, non-parallel is given to be equal, and with this condition we need to prove that ABCD is a cyclic. So one construction which is going to be the key point of this solution, that we need to draw AM perpendicular to BC and DN perpendicular to BC. After drawing these two perpendicular in the figure to both a side, we are getting two triangles. One is triangle this, another is triangle this. And the first step of the solution is, whatever triangle you are getting after construction, you need to prove it to be congruent. So I'm writing simply that triangle AMB here is congruent to triangle DNC using, let us see that what are the three things which will help us to reach this congruency. First is AB is equal to DC. That means non-parallel sides, they are given to be equal. AM and DN are equal because distance between the parallel sides always same. Angle M is equal to angle N 90 degree. RHS rule se dono triangles ho gaye congruent. So congruency ko use karte hue we can write by CPCT that this angle B is going to be equal to angle C.
90 हमारी कंस्ट्रक्शन है, परपेंडिकुलर ड्रॉ किए। हाँ जी बेटे बोलो। हाँ करने हैं, मैंने लिख दिया आपने करने आरएचएस रूल से, ये कॉन्ग्रेंट है। एक मिनट, आपको नहीं पढ़ना बेटे, बाहर चले गए। बहुत ही लक्ष्य में बहुत बार कह चुकी हूँ, नहीं अब अब जिसका मन है वो पढ़े। एंड दिस परपेंडिकुलर वी ड्रॉ दिस टू बी 90 डिग्री। होता होती है प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी होती है, बट हम डायरेक्ट प्रॉपर्टी यूज नहीं करेंगे, हमें प्रूफ करना है। ठीक है, हाँ प्रोवाइड फॉर यू। चलिए सो लिसन, बी इक्वल टू सी पर पहुंच के हम अब किसी तरह से हमें हमारे पास ये ए और डी भी इक्वल आ जाए ना, तो फिर तो बात ही क्या है। हम क्या करेंगे, सीपीसीटी यूज करते हुए ए एंड डी का कुछ हिस्सा इक्वल है ये बता सकते हैं। एंगल 3 इज इक्वल टू एंगल 4 बाय सीपीसीटी। 3 ने ए बनने की कोशिश करनी है, 4 ने डी बनने की कोशिश करनी है, और कितनी कमी है दोनों को ए और डी बनने में, 90 की कमी है, इस एंगल की कमी है, और ये एंगल 90 है, वी ऑल नो बिकॉज ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बीइंग पैरेलल साइड्स दे विल बी इक्वल। दिस इज 90, दिस इज ऑल्सो 90, एंड इफ दिस इज 90, दिस इज 90, दिस इज ऑल्सो 90। So, दोनों साइड पे हम 90 ऐड कर सकते हैं। एडिंग 90 टू एंगल 3 इट विल कम आउट टू बी एंगल ए, एंड एडिंग 90 टू एंगल 4 इट विल बी कम आउट टू एंगल डी। हां जी गिवन है एंगल 3 इक्वल टू 4 बाय सीपीसीटी, अभी अभी कॉन्ग्रेंसी प्रूव की, ए एम बी और डी एन सी की कॉन्ग्रेंसी से 3 equal to 4 by CPCT, B equal to C by CPCT, 3 equal to 4 by CPCT. 3 में 90 add हुआ, we reach to A, and 4 में 90 add हुआ, we reach to angle D. So, दो angles pair में हमारे पास equal आ गए. Now, we are left only with one thing, that is the angle sum property of the quadrilateral we are using, A plus B plus C, equal to zero. But we want to prove ABCD is a cyclic quadrilateral. Sorry, 360 लिखेंगे इधर। चाहे लाना हो चाहे ना लाना हो, दोनों का सम तब भी 360 होएगा। Quadrilateral angle sum property 360. We need to prove the sum of the opposite angles. So I am just marking A and C, and I will eliminate B and D. B can be replaced by using this equation. By angle C, and D can be replaced by using the another equation by A. पूरी equation में मैंने A और C को देखना शुरू कर दिया। A plus A 2 times angle A, C plus C 2 times angle C, 360. 2 common angle A plus angle C, 360. हाँ. Therefore, angle A plus angle C is 180. So, either pair of opposite angles, if sum is 180, A or C ka sum 180 aa gaya, I can very much imagine that what's going on at the back. So, please behave yourself. You are sitting in class and listen to me. Kya ho jayega? Aapko ye lagta hai ki sunke bhi kya ho jayega, isliye nahi suno. बच्चे आप खुद देखो, एग्जाम्स आर अराउंड द कॉर्नर, रिवीजन टेस्ट आर कमिंग, सो स्टिल यू आर नॉट शोइंग योर सिंसियरिटी। सो सम ऑफ द ऑपोजिट एंगल्स दिस इज 180। थ्रू आउट द ईयर वी सी द स्टूडेंट्स, सम ऑफ द क्लासेस आर लाइक दिस दैट दे आर वेरी मिसचीवियस, बट व्हेन द रिवीजन टेस्ट दे आर टू बी स्टार्टेड एंड व्हेन द एग्जाम्स आर अराउंड द कॉर्नर, आई सी ईच एंड एवरी स्टूडेंट ऑल द क्लासेस from my experience I'm telling from the previous year, students they come back to studies. Thoda sa to fear hota hai dimag mein, ghar walon ka dar, humiliation ki main fail ho gaya to dil dimag mein fir ye reh jayega ki I was failed. Teacher ki daant ka dar, disappointment, aisi cheezon se har koi bachna chahta hai. To better hai ki ab hum thode din padh lein, baad mein fir hum sara saal aish karenge, end mein padhna hota hai humne, padh lo ab end mein. तो एंड भी आ गया, इससे एंड क्या आएगा,
सो ए एंड रिजल्ट आएगा हाँ सम ऑफ द ऑपोजिट एंगल्स दे कम आउट टू बी 180 डिग्री सो इट मीन्स आइसोसेलेस ट्रेपीजियम इज ऑलवेज अ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल विद दिस कंडीशन दैट इट्स वो तो है ही है आइसोसेलेस ट्रेपीजियम की कंडीशन कौन सा एक्चुअली हमें ए और डी को इक्वल प्रूफ करना था थ्री पे हम बैठे हैं फोर पे बैठे हैं थ्री अगर ए बनना चाहता है तो उसमें ये एंगल ऐड होना है ये 90 है क्यों क्योंकि ये दोनों लाइंस पैरेलल हैं अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स इक्वल होंगे ये 90 तो ये भी 90 इधर से ये 90 तो ये भी 90 अल्टरनेट इंटीरियर दोनों साइड पे 90 90 ऐड हुआ ये बन गया ए ये बन गया डी हाँ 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 दोनों साइड पे 90 ऐड होंगे सिमरन सिमरन इतनी मुश्किल से फाइल्स बना के नाम लिखो अपना बेटे नहीं नेम लिख के वापिस करो बुक दिखाना जरा ये देखो जरा अच्छा चलिए एनी हाउ किसी ने बनाया अपनी बुक पे पूरी आर्ट की हुई है मतलब चलिए पेज नंबर 186 नेक्स्ट क्वेश्चन बस लास्ट क्वेश्चन पहले करवा देती हूँ क्योंकि टाइम कम है 9th रह जाएगा क्वेश्चन नंबर 12 देखो प्रूव दैट साइक्लिक पैरेललोग्राम इज अ रेक्टेंगल अगर पैरेललोग्राम साइक्लिक होगा तो वो रेक्टेंगल होगा एबीसीडी क्वाड्रिलेटरल की दो खासियत है एक तो वो पैरेललोग्राम है दूसरा वो साइक्लिक है और हमें पहुंचना है इसके रेक्टेंगल पे इसको रेक्टेंगल पे पहुंचाना सो पैरेललोग्राम है इसका एक एंगल 90 हो गया तो ये रेक्टेंगल बन जाएगा पैरेललोग्राम की हमें एंगल्स की प्रॉपर्टी की तरफ कॉन्सेंट्रेट करना है बिकॉज हमें एंगल को 90 डिग्री प्रूव करना है तो पैरेललोग्राम का हमारे पास होता है ऑपोजिट एंगल्स इक्वल एंड साइक्लिक का होता है सम इज 180 एक को रिप्लेस करो विल कंटिन्यू